अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी कोल्ड और कफ़ के लिए स्पेशल चटनी ड्राई फ्रूट वाली और हनी के साथ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसे सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इसमें कफ़ और कोल्ड जल्दी जल्दी हो जाता है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर बनाऊंगी एक चटनी ड्राई फ्रूट की। तो देखिए, उसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें मैं देसी घी ऐड कर दूंगी। ये बहुत इफ़ेक्टिव होती है चटनी और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होते और बनकर भी बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अब मैंने ड्राई फ्रूट पीस कर रखे थे मिक्सी में, वो ऐड कर रही हूँ। इसमें बादाम, काजू, नारियल और मखाने, ये सब है। और अब मैं इसको इसके साथ घी के साथ फ्राई कर लूँगी अच्छी तरह। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको इसके साथ मिक्स कर फ्राई कर लिया है और इसको ज़्यादा देर के लिए फ्राई नहीं करना है, बस 2 से 3 मिनट के लिए। उसके बाद हम इसमें हनी ऐड करेंगे। आपकी सामान की जितनी क्वांटिटी होगी उसी के अकॉर्डिंग आपने हनी भी ऐड करना है। और हनी डालने के बाद हम इसको फिर से अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। देखिए फ्रेंड, मिक्स करने के बाद मुझे हनी थोड़ा कम लगा, मैं इसमें थोड़ा हनी और ऐड कर रही हूँ और इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी और गैस की फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसको मिक्स कर लूँगी। ये मिक्स करने के बाद एकदम बिल्कुल रेडी है। हम इसको रात में दूध के साथ 1 चम्मच लेकर सो जाएं तो आपको इंशाल्लाह बहुत जल्द आराम हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारी चटनी बनकर बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखा करें। तो चलती हूँ, मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।